अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर मोहम्मद ताहिर तारा दवाखाना अमरोहा यूपी से फिर से एक बार अपने इस चैनल केयर फॉर हेल्थ पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे बहुत अच्छे होंगे और बहुत खुश रह रहे होंगे। दोस्तों देखिए, मैं एक छोटी सी शुरुआत लेकर चला हूं। आयुर्वेद से मुतालिक मैंने ये चैनल बनाया है। मुझे इसमें आपकी दुआओं और सपोर्ट की भी ज़रूरत है, तो भाई ज़रा कोशिश करके एक लाइक कर दिया करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर ही दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें। बिना पैसे का काम है, इसमें आपको कोई ख़र्चा तो होना नहीं है, थोड़ी हमारी हिम्मत बढ़ जाएगी। तो आइए, आज हम जिस बीमारी के लिए, जिस तकलीफ़ के लिए ये फार्मूला लेकर आए हैं उसकी तरफ चलते हैं, शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, ये जो आज का टॉपिक है ये है खांसी। खांसी, वो भी वो वाली खांसी जो बदलते मौसम में अक्सर परेशान करती है कि भाई अभी बारिश का मौसम आ गया, एकदम से धूप निकल आई, या बादल हो गए, बहुत तेज़ गर्मी हो गई। यानी जो मौसम का अप डाउन हो रहा है, इस अप डाउन में, इस बदलते मौसम में इंसान के शरीर पर बहुत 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 असर पड़ता है। इसमें एक कॉमन सी बीमारी है खांसी। खांसी किसी भी उम्र के इंसान को हो सकती है, लेकिन ख़ासकर ये छोटे बच्चों और बूढ़ों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है। देखिए, इसके लिए आपको बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको अपने घर में ही रखी हुई दवा मिल जाएगी। और वो दवा क्या है मैं आपको बताता हूँ। बहुत ही आजमाया हुआ नुस्खा है, बहुत पुराना नुस्खा है। अगर आपको इल्म भी हो और ना भी हो तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि वो दो चीज़ें क्या हैं जो आपको इस्तेमाल करनी हैं। देखिए साथियों, वो चीज़ है सबसे पहले अदरक। जी हाँ, अदरक। अदरक आपको लेना है कम से कम 20 से 25 ग्राम का टुकड़ा ले लीजिए, 50 ग्राम ले लीजिए। और उसके छोटे छोटे टुकड़े करने के बाद आप उसे मिक्सर में ग्राइंड कर लीजिए। मिक्सर में ग्राइंड करने के बाद उसको अच्छी तरह किसी सूती कपड़े में डाल के निचोड़ लें, या चाय की छलनी में रख के निकाल लें। उसका रस आपको निकालना है, यानी उसका अर्क आपको निकालना है। अब जितना भी ये अर्क निकला, 2 चम्मच 5 चम्मच जितना भी निकला, इसमें इससे आधा आपको मिलाना है शहद। देखिए, बहुत ख़ास ध्यान रखिएगा क्वांटिटी का। अगर 5 चम्मच अदरक निकला है, यानी रस निकला है अदरक का, तो आप उसमें 2.5 से 3 चम्मच शहद मिला लीजिए, अच्छा वाला। अब इसको बढ़िया करके मिक्स कर लीजिए। अगर छोटा बच्चा खांसी से परेशान है तो आप उसे उंगली पे लेके चटा सकते हैं, बहुत आराम से वो इसको चाट लेगा। और अगर बच्चा 5 से 10 साल का है तो उसको 1/2 चम्मच आप दें। 10 से 15 साल का है तो आप उसको आधा चम्मच सुबह शाम, ये सबके लिए है, सुबह शाम आपको ये डोज देनी है। 15 साल से ऊपर वालों को आप 1 चम्मच दे सकते हैं, चाहे वो बूढ़ा हो, जवान हो, कोई भी हो। एक बात का इसमें बहुत ख़ास जो ख्याल रखना है, देखिए वो ये रखना है कि आपको इस पर पानी नहीं पीना है। जी हाँ दोस्तों, अदरक और शहद का ये जो मिश्रण आपने तैयार करा है, जो आपने मिक्सचर तैयार करा है, इसे लेने के बाद कम से कम कोशिश करें कि आधा से 1 घंटा पानी आप ना पिएं। आपको इसका बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। शहद और अदरक दोनों में ही लाजवाब गुण मौजूद हैं। कुदरत ने बहुत अनमोल चीज़ें बनाई हैं और खांसी के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद, गुणकारी और प्रभावकारी है। तो दोस्तों, इसी तरीके के लाजवाब और उम्दा फार्मूले के लिए, जानकारी के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें और भाई नुस्खों को आजमाएं ज़रूर। अच्छे लगें तो आगे शेयर करें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अगले फार्मूले के लिए साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।